हेलो दोस्तों। तो स्वागत है आपका ब्लास्ता फूड रेसिपीज़ में, जहां मिलती हैं हर डिश की एक नई ट्विस्ट के साथ आसान और मज़ेदार रेसिपी। और सबसे खास बात, ये रेसिपी है इतनी आसान कि आप बिना किसी झंझट के बन जाएंगे प्रोफेशनल। तो हम ला रहे हैं आपके लिए हर हफ्ते नई नई इंडियन रेसिपीज़, वो भी बहुत सारे सीक्रेट टिप्स के साथ। तो अपने अपनों के साथ बांटे प्यार और स्वाद और बनाए हर दिन खास बिल्कुल। ब्लास्ता फूड रेसिपीज के साथ। तो देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं और फॉलो करें हमें हमारे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में और तैयार हो जाएं खुशबू और स्वाद से भरे सफ़र के लिए। ब्लास्ता फूड रेसिपीज़, आपके अपने स्वाद का नया अड्डा।